तो हेलो गाइस, आप सभी के बीच में एक बार फिर से स्वागत है हमारे ब्लॉग वाले चैनल पे। और आप देख सकते हैं यहाँ पे हाईवा जब लोडिंग दे रहे थे उस वक्त जो है मैंने ब्लॉग जो है बना नहीं पाया था। तो हाईवा लोडिंग देने के बाद जो इतना सारा कटिंग हो जाने के बाद हाईवा जो है नहीं आया, तो मैंने सोचा एक ब्लॉग बना लूँ, आप सभी के बीच में शेयर करना है मुझे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फाउंडेशन जो है कटना स्टार्ट हो चुका है, जो आपको मैंने बताया था। अभी एक साइड कटा है और ये वाला एरिया जो है ये भी कटेगा, मगर इधर में सीमेंट बालू और सरिया उरिया रखने का इंतज़ाम जो है करेगा। और यहाँ पे 5-6 तो लेबर रहता है इसी रूम में, ये लोग खाना वाना बना रहे हैं। और ये मेन रोड का बगल में ही है, साक्षी रोड से मिलता जुलता ये मैं हूँ। और लंच होने वाला है, तो मैं आप सभी को दिखाऊंगा कि हाईवा लोडिंग, अगर हाईवा आ जाता है तो मैं लोडिंग भी दिखाऊंगा अभी कि किस तरह से जो है हाईवा लोडिंग यहाँ पे हो रहा है। कुछ ज़्यादा ही यहाँ पे परेशानी और दिक्कत है। यहाँ पे गड्ढा कर दिया है ज़्यादा, ताकि उधर से पानी बह रहा है वो आए और एक जगह जमा हो जाने के बाद जो है यहाँ से मोटर लगा के पानी निकाला जा सकता है। तो यहाँ हमें लेवल बता दिया गया था, ये लेवल में कटना है। तो मैं यहाँ से जो है 12 फीट डीप जो है एक ही बार में लिया हूँ, और एक ही बार में 12 फीट डीप करके उठा रहा हूँ यहाँ से मिट्टी। और ये रहा हमारा मशीन होंडा 210। मेरे पास हेल्पर नहीं है गाइस, इस वजह से मैं वीडियो या ब्लॉग जो भी कहें मैं बना नहीं पाता हूँ। और स्टैंड लगाते हैं तो यहाँ के लोगों को परेशानी होती है कि वीडियो मत बनाओ, इसलिए मैंने लोडिंग करने वक्त वीडियो बना नहीं पाया। तो मैं इस वक्त दिखा रहा हूँ आपको। चाबी है, लगाता हूँ पहले यहाँ पे और मीटर में आपको ऑन करता हूँ। HD होंडा लिख के आ गया है। और यहाँ पे मैं बस इतना ही बताना चाहता हूँ कि अगर हाईवा आता है तो मैं लोडिंग करते हुए वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूँगा। यहाँ पे लेबर लोग हैं। आप पेड़ जो कटिंग होता है ना, गाछ, वो मशीन से ये लोग लकड़ी काट के और खाना वाना बना रहे हैं। आप देख सकते हैं मशीन जो है लकड़ी, जो ये गाछ को काट के गिराने वाला जो रहता है ना, वही मशीन से ये लोग काट रहे हैं। कैसा लगा आपको व्लॉग हमारा? अच्छा लगा तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।